कष्ट का पाप जाप की अग्नि शिखा से डोल गया कि ऐसा लगता रे लोगों ऐसा लगता कि ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। दोनों हाथों को एक साथ उठा करके एक साथ। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। मर्दानी भाषा बोल गया, मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता, ऐसा लगता, ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। कृष्ण प्रतिज्ञा मुक्त हुए हैं, चक्र सुदर्शन धारा है। कृष्ण प्रतिज्ञा मुक्त हुए हैं, चक्र सुदर्शन धारा है। पहली बार सुना हमने पूरा कश्मीर हमारा है। ये पहली बार सुना हमने पूरा कश्मीर हमारा है। विश्व बैंक का एक झटके में सारा कर्ज उतारा है। भारत आज सुरक्षित हाथों में ये विश्व पुकारा है। भारत आज सुरक्षित हाथों में ये विश्व पुकारा है। ऐसा चतुर खिलाड़ी आया, ऐसा चतुर खिलाड़ी आया, नाग गोल पर गोल गया। ऐसा लगता, ऐसा लगता, ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। मर्दानी भाषा बोल गया, मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता, ऐसा लगता, ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। ऐसा लगता लाल किला मर्दानी भाषा बोल गया। दोनों हाथों को एक साथ ऊपर उठा करके
निवेदन कर दूं आप लोगों के मध्य में, आइए अगर कुछ चीज़ें देश के हित में हो रही हैं तो जो छोटे छोटे घाटे होंगे उनको सहन कर लेना, क्योंकि आज के ये छोटे छोटे घाटे तुम्हारे आगे आने वाली पीढ़ियों के रास्तों के कांटों को साफ कर देंगे। और आज अगर तुम इन छोटे छोटे घाटों पर रोने लगे तो आगे आने वाली पीढ़ियां कितनी गालियां हमें देंगी इसका हम अनुमान नहीं लगा सकते। जो हमारे पूर्वजों ने किया कि आगे आने वाले लोग अच्छे दिन देखे, अच्छा समय देखे, खुली हवा में, आज़ादी की हवा में सांस ले, इसलिए उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी। वो कर्तव्य हमारा भी बनता है। आज कुर्बानी देने की आवश्यकता नहीं, आज तो वैचारिक क्रांति की आवश्यकता है। और ये वैचारिक क्रांति इतनी करनी है कि जो ये तुम्हारी वैदिक संस्कृति है ये जहाँ जहाँ प्रचारित हो वहाँ वहाँ जुड़ो। अगर यज्ञ से आपको ये मिल रही है तो वहाँ जुड़ो, गुरुकुल से मिल रही है तो वहाँ जुड़ो, गौशाला से मिल रही है तो वहाँ जुड़ो, पर जुड़ो जरूर, क्योंकि ये संस्कार जीवित रहेंगे तो ही संस्कृति जीवित होगी। इन्हीं शब्दों के साथ वाणी को विराम। आदरणीय हमारे बाबूजी का, पूरी उनके आर्य समाज के पदाधिकारियों का बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने सम्मानित किया उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। इति ओम शांति।